नमस्कार सर। नमस्कार जी। क्या नाम है सर आपका? गेंदलाल वासनिक, वार्ड नंबर 10, ग्राम बोटेजड़ी, तहसील वारासिवनी, जिला बालाघाट, मध्य प्रदेश। अच्छा, क्या समस्या थी आपको? दम सांस की शिकायत थी। सदमा का प्रॉब्लम था आपको? जी हाँ। कब से ये प्रॉब्लम है? ये प्रॉब्लम कम से कम 40 साल का है। 40 साल से ये जी प्रॉब्लम हाँ। है। अच्छा, तो आपको क्या दिक्कत होती थी उसमें? चलने में सांस फूलना, खांसी आना, दौरे जैसी खांसी आना, अच्छा। और चलने में सांस फूलती थी। हम्म। और पंप ये कितने बार लेते थे आप? पंप मैं 6-7 बार लेता था दिन में। अच्छा, सीएमडी आपने कब से इस्तेमाल करना चालू किया? CMD 9 दिन हो गए, लेना चालू कर लिया था। अच्छा, तो आपको क्या रिलीफ है उससे, सीएमडी से? CMD से रिलीफ है कि जो श्वास उठती थी और लेने में तकलीफ होती, तकलीफ नहीं होती, और चलने फिरने में ज्यादा दिक्कत नहीं होती। घुटनों में जो दर्द था वो दर्द भी कुछ कम हो गया, चलने की कोई ज्यादा तकलीफ नहीं हो रही। अच्छा, और कोई समस्या इसके अलावा? इसके अलावा और कोई समस्या है? एक समस्या थी, वो भी समस्या हो गई, क्योंकि जो एक गड़बड़ वाली बीमारी थी वो भी राइट हो रही है। अच्छा अच्छा अच्छा, आप सीएमडी कंटिन्यू रखना चाहेंगे? बिल्कुल ठीक, कंटिन्यू रखना चाहते हैं।